एंड नाउ गोइंग टू एन अदर एडवेंचर। ये सामने वाला झरना है, ये झरना है, ठीक है। हाइकिंग करके इस झरने पे जाना है, ठीक है। तो चलो जी, ये रहा। हाँ जी, इस झरने पे हमने जाना है। यहाँ से चल के बचिया गई है तो हम नहीं जा सकते। Just reach here, ठीक है। ये रहा व्यू, but we got मजेदार मजेदार। It was very wonderful hiking, मज़ा आया इस झरने से। And now we are going back, ठीक है। And बस अब हमने अपनी जीपों में बैठ के सीधा होटल जाना है। तो मोल पत्थर मिला है, जिंदाबाद ओए, जिंदाबाद मुबशर पुत्र जिंदाबाद। मजेदार यार, जिंदाबाद ये बीफ ले ये। अच्छा सही खत्म आ गए। कहता मैं नीचे कैसे आऊंगा? गुड पानी की बोतल पूरी अपनी सारे आप अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मैनू दूर किते जिथे पानियां दे रंग ने नीले, जिथे पत्थर ते आ झल्ला वजदियां ने। ओए खाना खाने हम आए हैं इधर कलाम माल रोड पे, ठीक है। ये है तो हमने सजी कढ़ाई और साथ में अफगानी पुलाव, काबुली पुलाव ऑर्डर किए। सो खाते हैं ज़रा। सही ले गया हुआ कहता है यार।